बंधुगण काश हेबा एक साधारण कथा अटे। पिलाठू नहीं बुढ़ा पर्यंत समस्त को काश भली समस्या होई पारे। ऋतुरे अल्प परिवर्तन बा अन्य कोनोसी कारणरू लोकों को बारंबार काश भली समस्या होई थाए। काश हेबा द्वारा गला कर्कश एवं गलारे कष्ट भली समस्या उत्पन्न होई थाए। कोनोसी व्यक्ति को जेबे भी काश भली समस्या होई थाए तबे से तुरंत एलोपैथिक मेडिसिन रो सेवन करिबा आरंभ करि दियंती। किंतु कोन आपण जानिछंती काशर घरोई चिकित्सा मध्ये होई पारिबो। साधारणतः काश हेबा द्वारा शरीर वायुमार्गरू धूली धुआं एवं कफ बाहर को आसवाक लगे। जदि शीघ्र काशर चिकित्सा करा न जाए तेबे काशी काशी छाती बिंधिबाकू लगे। तेबे आज मु आपन को एमिति एक घरोई उपचार बनेबा सिखेबी जार सेवन करी आपन को काश भली समस्या को ठीक करि परिबे। तेबे चलंतु जानिबा एहाकू आपन केमिति बनेबे एवं एहार सेवन किपरि करिबे। किंतु ता पूर्व मु आपन मान कहिबी जदि आपन माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनाते तेबे तथिबा सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करी हम चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल पर निहाते क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करिबो ता नोटिफिकेशन आपन माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम बहु किछि शिखणीय जिंस आपन माने सिखिबाकू पाइबे। एथिपाई प्रथमे आपण एक पात्र गैस उपरे बसांतु। एबे सेतिरे आपण अधा ग्लास पानी ढाळंतु। पानी गरम हैला परे आपण सेतिरे अल्प गुड़ पकई दियंतु। काशरे गुड़र सेवन बहुत अधिक लाभदायक अटे। यह प्रथमे आपण छातीर कष्ट को दूर करिथाए एवं तापरे गला कर्कश को ठीक करिथाए। यह छड़ा यह एक प्रकार गरम उत्पन्न करिथाए जहा फल रे आपण को बारंबार काश भली समस्या होई न थाए। एबे आपण गुड़ को पानी रे भलो भाबे मिक्स करंतु जेमिति पानी रे गुड़ भलो भाबे मिक्स होई जिवो। एबे आपण को एथि पई द्वितीय सामग्री रा आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे गुजराती गुंड। आधा चामच गुजराती गुंड आपण एथिरे पकई दियंतु। काश एवं ठंडा भली समस्या को ठीक करिया पई गुजराती एक आयुर्वेदिक औषधि भली काम करिथाए। एबे आपण को एथि पई तृतीय सामग्री रा आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे जुआणी। एक चामच जुआणी आपण एथिरे पकई दियंतु। बायोमेड रिसर्च जर्नल रे प्रकाशित एक रिसर्च अनुसार जुआणी रो अनेक प्रकार रो पोषक तत्व मिलिथाए। एही रिसर्च अनुसार जुआणी रो कार्बोहाइड्रेट कैल्शियम फैट प्रोटीन फाइबर फास्फोरस आयरन मैंगनीज आयोडीन एवं कपर भली पोषक तत्व एवं खनिज पदार्थ मिलिथाए जहा काश भली समस्या को ठीक करिया पई चमत्कारी अटे। एबे आपण को एथि पई आवश्यकता पड़िबो गोलमरीच गुंड। आधा चामच गोलमरीच गुंड आपण एथिरे पकांतु। गोलमरीच रु विटामिन सी विटामिन के मैंगनीज एवं पोटेशियम मिलिबा सहित एंटीऑक्सीडेंट भी मिलिथाए जेउ कारण रु एहा स्वास्थ्य पई बहुत लाभदायक अटे। एबे एही समस्त सामग्री को 2 मिनिट पर्यंत भलो भाबे बॉईल करंतु। एबे एथिरे आपण आधा चामच सुंठी पाउडर पकांतु। सुखिला अदा गुंड को सौंठ पाउडर कहा जाए। एथिरो एंटी इन्फ्लेमेटरी एंटीऑक्सीडेंट एंटीवायरल एवं एंटीबैक्टीरियल गुण मिलिथाए जहा आपण को काश भली समस्या को ठीक करिया पई लाभदायक अटे। शेषरे आपण एथिरे आधा चामच कड़ा लूण बा बीट लूण मिसांतु। एबे आपण एही समस्त सामग्री को आउ 2 मिनिट पर्यंत भलो भाबे बॉईल करंतु। देखिबे एहा धीरे धीरे बहलिया हेबाकू लागिबो। तापरे आपण गैस बंद कर दियंतु एवं एहाकू ठंडा हेबा पई छाडी दियंतु। एबे आपणकर रेमेडी बनी प्रस्तुत। एबे जानिबा आपण एहार सेवन किपरि करिवे। 1 चामच सकाळ संध्या 2 टाइम आपण एहार सेवन करंतु। एहार सेवन परे आपण 1 ग्लास उषुम पानी पी नियंतु। छोटो पिलांकू जदि देउछंती तेबे 10 वर्षरू ऊपर पिलांकू आधा चामच रु कम एही मिश्रण पानी सह दियंतु। एहार सेवन करी देखंतु छोटो बड़ समस्तको काश थर करे भलो होई जिवो। तेबे आशा करछि आज एही सुंदर वीडियोटी आपनको निहाती भल लागिथिबो। जदि आज एही वीडियोटी आपनको टिके भल लागता तेबे ओडे लाइक करंतु एवं एमती प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। ते बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।